वेल दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है इस शो में जिसका नाम है लाइफ दोगुना। मैं हूं रवि, ये है राहुल। राहुल, सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं, बढ़िया वाली स्टार्ट हो चुकी हैं, और ठीक है, मज़ेदार हो और चुकी हैं। है ना थोड़ा तो, और आज थोड़ी सी बारिश भी पड़ी है, तो कुछ बढ़िया हो जाए भाई कुछ। हाँ, लोग भी सोच रहे होंगे एकदम से, पहले इतने बेकार बन के बैठते थे, आज कोट पोट पहन के बैठे, कुछ तो अच्छा आने वाला है आज। भाई हम इंडिया देश ऐसा है ना कि यहाँ पे गर्मी कुछ ज़्यादा ही पड़ती है, कि आप गर्मी में कितना भी बन ठन के बैठ लो, जब कैमरे के सामने बैठते हो ना तो वो वहीं के वहीं पहुंच जाते हैं। सर्दियों में फिर भी एक बारी को चलो कोट वोट ऊपर से डाल लिया तो थोड़े बने ठने नज़र आ जाते हैं। तो और डिले ना करते हो भाई, निकाल लो। आज क्या निकाल रहे हो? आज जैसे हम कोट पैंट पहन के आए हैं तो आपके लिए एक बढ़िया सा ब्रांड लेके आए हैं, लेबल्स फैमिली का। लेबल्स? बिल्कुल, जॉनी वॉकर। लेबल्स यार, नहीं आजकल ना और भी ब्रांड लेबल यूज करने लगे ना, जैसे कि भाई अपना बर्बन में भी लेबल्स आते वो हैं, भाई उनका अलग लेवल होगा, लेकिन जॉनी वॉकर का अलग ही लेवल है। है ना? हाँ, मेरे ख्याल से उन्होंने अपने लेवल्स इसलिए भी कर रखे हैं, उनके पास हर लेवल के लोगों के लिए ब्रांड है। अच्छा, मतलब कोई भी उनकी बढ़िया स्कॉच विस्की पी सकता है अपने लेवल पे जाके। तो आज किस लेवल से? सबसे नीचे स्टार्ट नीचे करेंगे। लेवल से बिल्कुल स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले लेवल ब्रांड का रेड लेबल से। रेड लेबल? हाँ यस भाई, नो डाउट, बहुत ही बढ़िया विस्की है, एक बजट विस्की जिसे हम कहेंगे, बजट बजट स्कॉच विस्की। बजट विस्की, वन ऑफ द लार्जेस्ट सेलिंग विस्की अराउंड द ग्लोब, जिसे कहते हैं। बिल्कुल सही कह रहा भाई, और इसकी हिस्ट्री भी बहुत रिच हिस्ट्री है, उसके बारे में बात करेंगे जल्दी से। मैं एक कुछ बढ़िया सा स्पेशल चखना लिखा था भाई तेरे लिए। बिल्कुल भाई, जैसे कि मैंने इसे पहले ही बता दिया था कि आज भाई वीडियो बहुत अच्छा और बढ़िया बनाने वाले हैं, और चखना भी दोनों भाई की पसंद का है, और बढ़िया वाला चकना बनाया है रवि ने। बिल्कुल, तो और चकना भी उतना ही अलग लेवल का है जिस लेवल का ब्रांड है। बिल्कुल, चलो भाई जल्दी रवि। Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you?
told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. रेड लेवल के मुकाबले का, उसी के टक्कर का बढ़िया सा चकना। बिल्कुल। और मेरे ख्याल से बहुत ही कम लोगों ने ये वाला चकना ट्राई करा होगा। मेरे ख्याल से हर कोई ये चकना नहीं बनाता है। बहुत ही मेहनत लगी है अरबी को ये चकना बनाने में, क्योंकि मैंने ही कहा था कि कुछ इस तरीके से बना जो कि पहले किसी ने किसी विस्की के साथ शायद ना बनाया हो, तो वो बना। बिल्कुल बिल्कुल। तो देखो, मेहनत मेरी इसलिए लगी क्योंकि मुझे दिखाना था सब कुछ। बाकी अगर आप जो भी आपका फ़िश मॉन्गर होगा, जहाँ से आप फिशेज वगैरह लेते हैं, स्क्विड जहाँ से आप लेंगे, उसको बोलेंगे क्लीन करके देने के लिए, तो आपको प्रॉपर क्लीन करके देगा। घर पर आके बस आपको उसको अपने हिसाब से काट के तैयार करना। ना ना ना, अपने हिसाब से नहीं, रवि के तरीके से बनाओगे तो अच्छा बनेगा, वरना आपके तरीके से कुछ भी हो सकता है। इस डिश के साथ एक्सपेरिमेंट ना करा जाए तो बहुत बढ़िया है। हाँ। जैसे कि रेड लेवल अपने स्कॉच के साथ कोई भी गड़बड़ नहीं करता। एक बार ट्राई करो ना करें। हाँ, बस थोड़ा सा तीखापन जो है मैं सजेस्ट करूंगा थोड़ा ज्यादा रखना, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग मीट होता है इसका। ओके। बाकी आप अपने हिसाब से जैसा आपको ठीक लगे वैसे रख सकते हैं। मेरा यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ज्यादा तीखापन इसमें यूज किया है। इवन जो मैंने इसके लिए स्पेशल सॉस जो बनाया है, ये भी काफी स्पाइसी सॉस है, वो रेसिपी आपको दिख जाएगी। तो भाई ट्राई कर, खत्म करके बता। ट्राई करते हैं। अब भाई अरे आप लोगों मेरा एकदम मज़ेदार चीज़ है भाई। मतलब कि देखो कहते हैं ना, एक नंबर की चीज़ ये वो है। बिल्कुल भाई, मज़ेदार एकदम, एक्सीलेंट भाई। वो क्या करा जाए, थोड़ी पोर कर लेते हैं, थोड़ी ब्रीदिंग का टाइम मिल जाएगा उसी को, हम फिर उसके बाद फिर रिव्यू करते हैं। करते रहते हैं। हाँ, फाइनली। तब तक थोड़ी बॉटल, एक्सलेंट। थोड़े से फैक्ट बताता हूँ, तो तब तक कोर कर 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 लूँ मैं। हाँ हाँ, चलो कर। तो भाई देखो दोस्तों, ये जो ब्लेंड तैयार होता है ना, ये ब्लेंड लगभग 30 से ज़्यादा जो
मॉल्ट विस्कीज होती हैं। आप पहले विस्की भी पोड़, क्योंकि ये बात सबसे अच्छी बातों में से एक मैं मानता हूँ। उठा के दिखाऊँ, तो शॉस कभी कभी विस्की में थोड़ी सी एयर हो जाती है, तो उसकी वजह से थोड़ी विस्की लेट निकलती है। बाकी आप हिंदुस्तानी हो, आपको पता है कि विस्की कैसे निकाली जाती है। तो चलो जरा बात करते हैं लेवल की, लेवल की, ठीक है। तो भाई एक काम कर दो, इसको पहले तो इधर रख, तेरी भी शक्ल आना जरूरी है। और थोड़ा सा अपना जो स्पेशल चखना है उसे करते हैं थोड़ा साइड, क्योंकि अब होगी बात विस्की की, विस्की की। तो चल भाई जल्दी से थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं। थोड़ी सी नहीं, बहुत लंबी हिस्ट्री है, थोड़ा टाइम लगेगा। आप भी थोड़ा सुकून से बैठिए, बिल्कुल, क्योंकि ये वाली हिस्ट्री शायद आपको किसी भी रिव्यू में मिलेगी नहीं। मतलब इसलिए हम थोड़ा इसको अलग भी करते हैं, क्योंकि रेड लेवल है यार, थोड़ा रिस्पेक्टफुली देना चाहिए इसको। क्योंकि जब तक हिस्ट्री पता हो ना कई ब्रांड का, पता होने का ही फायदा होता है कि उसको बैठ के इतना अच्छा डिस्कशन हो जाता है ना कि इसका ऐसा है वैसा है, तो लोग भी थोड़ा इंटरेस्टिंग लेते हैं यार आपको इन बात चीज़ों के बारे में पता कैसे चला। तो आप लोग कह सकते हो कि हमने लाइव दोगुने का वीडियो देखा था, उससे पता लगाया। बिल्कुल बिल्कुल। चल भाई रवि स्टार्ट कर। तो हिस्ट्री स्टार्ट हुई, जैसे कि इस बॉटल पे तो 1820 लिखा हुआ है, बट एक्चुअल जो हिस्ट्री है जॉनी वॉकर की वो स्टार्ट हुई थी 1819 में। जो जॉन वॉकर हैं, एक्चुअल जो क्रिएटर हैं इस विस्की के, उनके जो पापा हुआ करते थे, उनकी डेथ हुई थी, उनके फादर की डेथ हुई थी 1819 में। ओके। और डेथ के तुरंत बाद ही जहाँ पे रहते थे वहाँ पे जो माहौल था वो थोड़ा सा ज़्यादा टफ था उस टाइम पे। 1800 में चीज़ें ज़्यादा मुश्किल हुआ करती थी। हाँ, मेरे ख्याल से उस टाइम विस्की भी सारी कौन से बनती थी, अब शायद सारी विस्की वीट से बनती है, तो ये भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। उस टाइम की सारी विस्की कौन से बनती थी 18th सेंचुरी में। बैक टू हिस्ट्री। तो अब जो जॉन वॉकर थे, जैसे इनके पापा की डेथ हुई, सारी जिम्मेदारियाँ इनके ऊपर आई, तो ये थोड़ा सा ना बिजनेस माइंडेड इंसान हुआ करते थे। और इसके जो इनके जो पापा थे वो थोड़े से फार्मर टाइप थे, तो उनकी बहुत सारी फार्म लैंड हुआ करती थी। तो जॉन वॉकर ने अपने सारे फार्म लैंड्स को इकट्ठा किया और उनको बेच दिया। ठीक है। और जो पैसा आया उससे किल्मरनॉक करके एक जगह थी, एक टाउन था वहाँ पे, वहाँ पे एक ग्रॉसरी स्टोर डाला, ठीक है, जिसमें वो अलग अलग तरीके के अलग अलग रीजन से इकट्ठे किए हुए सिंगल मॉल्ट विस्कीज को बेचा करते थे, और भी बाकी सारी चीज़ें बेचते थे बट विस्कीज भी रखते थे। ओके। हाँ, अब हुआ क्या कि अब जो उस टाइम पे सिंगल मॉल्ट विस्की जो हुआ करती थी ना, उनका टेस्ट ना कंसिस्टेंट नहीं होता था। अच्छा, मतलब कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। हाँ, कभी तो बहुत अच्छा आता था, कभी बिल्कुल ही अच्छा नहीं आता था, कलर में भी कंसिस्टेंसी। कभी ठर्रा पी लो, कभी देसी पी लो, कभी इंग्लिश पी लो, कुछ पी लो, विलायती विलायती, तो वो वाला सीन होता था। अब ये जॉन वॉकर को ना एज अ बिजनेसमैन ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं थी। वो चाहते थे कि उनके पास जो भी माल बिके वो एक कंसिस्टेंट टेस्ट हो, एक कंसिस्टेंट कलर हो उस चीज़ का। ओके। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कि अपना खुद का ब्लेंड बनाया जाए। स्टॉक तो उनके पास था ही, अलग अलग जगह से सिंगल मॉल्ट विस्कीज थी, किसी का टेस्ट अच्छा भी था, किसी का बुरा भी था, हर एक सिंगल मॉल्ट में एक अलग खासियत होती थी। तो इन्होंने क्या किया, इन सबको मिक्स किया, इसका एक ब्लेंड बनाया, और जो ब्लेंड बन के तैयार हुआ अमेजिंग ब्लेंड बन के तैयार। ओके। ठीक है, इतना अमेजिंग था कि लोगों को पीते के साथ ही वो बहुत ज़्यादा पसंद आने लग गया। ठीक है। और दूसरी खास बात ये थी कि जो ये टेस्ट था ना, जॉन वॉकर जो थे, इस टेस्ट को उन्होंने बरकरार रखा, कभी भी ना उसके साथ कोई भी जैसे कहते हैं ना कि थोड़ा सा कम ज़्यादा हो जाता है, 19-20 का फर्क आ जाता है, ऐसा कभी उन्होंने होने ही नहीं दिया, बरकरार रखा इस टेस्ट को। जो ब्लेंड तैयार करते थे ना वो उसको इतना तरीके से बनाते थे कि टेस्ट में कभी कोई कमी आती ही नहीं थी। तो लोगों को ये चीज़ और पसंद आने लगी, लोगों को पता चल गया कि इस ग्रॉसरी स्टोर पे हमें जो विस्की मिलेगी, जो ब्लेंडेड विस्की मिलेगी, इन हाउस विस्की, वो बेस्ट विस्की मिलेगी और उसका टेस्ट हमेशा सेम ही रहेगा। तो लोगों को पता था कि जो मैं पैसे यहाँ पे दूंगा वो इस पर्टिकुलर टेस्ट के लिए दे रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि भाई मैं लास्ट टाइम मैंने एक अच्छी विस्की पी थी, आज मैं सेम विस्की मैं अगर मांगूंगा तब भी कोई भरोसा नहीं है कि इसका टेस्ट अच्छा होगा कि नहीं होगा, है ना। तो ये एक खास बात थी इनके प्रोडक्ट की। अब क्या हुआ, ये बहुत ज़्यादा फेमस हुए, ये क्योंकि बिजनेस माइंडेड थे। चकना अच्छा। तो जो ये जो ब्लेंड तैयार हुआ वो इस तरीके से तैयार हुआ, जॉन वॉकर ने बनाया इस ब्लेंड को, ये रेड लेवल का जो ब्लेंड है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। उसको बहुत ज़्यादा फेमस भी कर लिया, वर्ड ऑफ माउथ और अलग अलग लोगों से के साथ डील करके एक अच्छे से फेमस भी हो गया। तो 1857 आते ये बहुत ज़्यादा बूम कर चुके थे, बहुत अच्छा बिजनेस सेटअप कर चुके थे,
ठीक है। अब 1857 में हो गई इनकी डेथ और फिर ये बिजनेस आया इनके बेटे के पास जिनका नाम था अलेक्जेंडर वॉकर। ओके ठीक है, 1857 में उन्होंने बिजनेस संभाला और जो अलेक्जेंडर वॉकर थे ये भी एक अलग लेवल के जीनियस थे, अलग लेवल का बिजनेस माइंड था इनका। इन्होंने सोचा कि चलो मेरे पास रिसोर्सेज भी हैं और एक बढ़िया सा प्रोडक्ट भी है और एस्टैब्लिश्ड बिजनेस भी है, हाँ तो अब क्यों ना इस प्रोडक्ट को ऑल ओवर दी वर्ल्ड पहुंचाया जाए। तो उन्होंने उसको पता है क्या किया, सबसे पहले तो उन्होंने क्या किया 1867 यानी कि 1867 में इसी ब्लेंड को, अब तक इस ब्लेंड का कोई नाम नहीं था, इस ब्लेंड को दोबारा से रीलॉन्च किया और इसको एक नया नाम दिया ओल्ड हाईलैंड विस्की। ठीक है ओके, हाँ ओल्ड हाईलैंड विस्की अभी भी रेड लेबल नहीं आया था मार्केट, अभी भी मार्केट में रेड लेबल नहीं आया था, ओल्ड हाईलैंड विस्की इसको नाम मिला। अब क्योंकि विस्की का नाम हो गया अब उसको पैकेज करना, उसको बॉटल करना ईजी हो गया, तो इन्होंने इसकी बॉटलिंग करना स्टार्ट करी और इसको कमर्शियली लॉन्च कर दिया मार्केट में। ओके अब लॉन्च करने के बाद इन्होंने सोचा कि क्यों ना अब जो अब ज़्यादातर क्या होता है कि लोग डिलीवरी बॉयज़ वगैरह रखते हैं, उस टाइम पे डिलीवरी बॉयज़ रखते थे या थोड़े बहुत अलग अलग दुकानों पे टाइप करके उनके पास भिजवा देते थे। इन्होंने क्या किया, जो रेलवे कर्मचारी हो गए उनके साथ टाइप किया और रेलवे के थ्रू जब ये पोर्ट्स पे पहुंचती थी, शिप पोर्ट्स पे, तो वहाँ पे जो शिप के कैप्टन होते थे उनसे टाइप किया और ऐसे टाइप कर करके ये बॉटल ओल्ड हाईलैंड विस्की की बॉटल ऑल ओवर दी ग्लोब पहुँच चुकी। ओके ऑल ओवर दी ग्लोब पहुँच गए और ये उस टाइम पे ही काफ़ी बड़े हो चुके थे, विस्की के जो फील हुआ करता था, ये जो मार्केट हुआ करता था इस मार्केट में बहुत बड़े हो चुके थे अलेक्जेंडर के टाइम पे। फिर उसके बाद अलेक्जेंडर से ये विस्की जो ये ब्रांड है ये पहुंचा है इनके दो बेटों के पास, जिनका रेड लेबल और ब्लैक लेबल उनके टाइम में लॉन्च हो चुका था, मतलब जब इसको ऑफिशियली वो कर दिया था उन्होंने। नहीं मैं बताता हूँ, अलेक्जेंडर के बाद फिर इनके बेटों ने इसको टेक ओवर किया इस बिजनेस को, अलेक्जेंडर टू, उनका नाम था एक का अलेक्जेंडर टू और दूसरे का नाम था जॉर्ज। यही पे कंफ्यूज होता है लोगों को, लगता है कि जो फर्स्ट अलेक्जेंडर है उन्होंने ही रेड लेबल बनाई थी, नहीं, अलेक्जेंडर टू और जो जॉर्ज आए उनको जब ये बिजनेस मिला, और सिर्फ एक अच्छे बिजनेसमैन नहीं थे ये दोनों, बहुत अच्छे मास्टर ब्लेंडर भी थे, यानी कि इन्होंने दो आर्ट को अपनाया, एक तो मास्टर ब्लेंडिंग की आर्ट और दूसरा बिजनेसमैन, ठीक है, बिजनेस आर्ट को अच्छे से अपनाया। और इन्होंने सोचा कि चलो नाम तो अच्छा हो गया, अब क्यों ना नए एक नया और वेरिएंट अपना यूज़ किया जाए या डाला जाए मार्केट में। तब इन्होंने जो ऑल ओल्ड हाईलैंड विस्की थी इसका नाम चेंज करके उसको रख दिया रेड लेबल और एक नया वेरिएंट इंट्रोड्यूस किया जिसका नाम आया ब्लैक लेबल। ओके तो दो वेरिएंट आ गए उस टाइम पे मार्केट में, ब्लैक लेबल एंड रेड लेबल, ठीक है। और स्क्वायर बॉटल जो थी ये उस टाइम पे डिज़ाइन करी, जो अलेक्जेंडर सेकेंड और जॉर्ज के टाइम पे स्क्वायर बोटल का डिज़ाइन है, क्योंकि जो पहले बोटल होती थी गोल होती थी, आपस में जब भी उसको पोर्ट पे या शिप्स में जाती थी वो टकरा के टूट जाती थी तो पूरा माल पहुंचता ही नहीं था, नुकसान काफ़ी होता था। अब बात आ गई बोटल के डिज़ाइन पे, तो मैं कहूँगा इसका डिज़ाइन ना कुछ इस तरीके है, जैसे आप आईफोन पकड़ते हो ना एक अलग ही फील आती है, वैसे ही जब आप रेड लेबल की बोतल पकड़ते हो, जॉनी वॉकर की बोतल पकड़ते हो, अलग ही फील आती है इसके अंदर पकड़ने पर, मतलब आपको लगेगा कि आप एक अच्छा ब्रांड होल्ड कर रहे हैं हाथ में, जो कि बहुत अच्छी तरह होल्ड हो रहा है, देखो पूरी बॉटल मेरे हाथ में आ रही है, बहुत अच्छी तरह से आ रही है, ये इनकी खासियत है मतलब इनकी बॉटल की। बिल्कुल, तो जैसे कि मैं बोल रहा था जो दो नए वेरिएंट आए ये आई गेस अगर मेरे को ठीक से याद है तो 1909 में ये दो वेरिएंट लॉन्च हुए थे, ठीक है, अलेक्जेंडर सेकेंड और जॉर्ज ने लॉन्च किए थे। अच्छा। और अगेन एक नए वेरिएंट ब्लैक लेबल, तो अगर जिसने पी है भाई तूने पी अगर हो तो मतलब क्या बताऊँ, अमेजिंग इसकी है वो, ठीक है, ये एक अच्छी स्टार्टर है वो, तो भाई उसका लेवल ही अलग है। तो वो दो वेरिएंट मार्केट में आए और उन्होंने धूम मचा दिया, इनका जो नाम था दुनिया के एक एक कोने में पहुंच चुका था अच्छे तरीके से। अब इसी टाइम पे इनकी मुलाकात हुई एक आर्टिस्ट हुआ करते थे उस टाइम पे टॉम ब्राउन नाम के, ओके, ठीक है, और उनसे इनके पास उस टाइम पे कोई लोगो नहीं हुआ करता था, ठीक है, हाँ, बट एक खास बात थी इनके बोतल की, जैसे स्क्वायर बोतल तो इन्होंने बनाई थी, साथ ही साथ इन्होंने अपना जो लेबल था ना उसको थोड़ा सा हल्का सा टेढ़ा करके लगाया अपने बोतल पे, जैसे आप देख रहे हैं हल्का सा टेढ़ा लगे, अलग लगे, क्योंकि उस टाइम पे क्या होती थी जो बोतलें एक तो गोल होती थी और दूसरा उस पे जो लेबल होते थे सीधा प्लेन लगे होते थे, जो कि नॉर्मल बोतल्स पे लगे होते लगे होते थे लेबल, ठीक है, ये चाहते थे कि इनकी बोतल लोग दूर से ही पहचान जाए कि भाई ये बोतल है और ये ब्लेंड है जो हमें चाहिए। और वैसे भी जो मैं समझता हूँ जो सिग्नेचर्स का एक स्टाइल होता है ना, हाँ। कि नीचे से ऊपर जाना वो एक सक्सेस को दर्शाता है, हाँ। वैसे ही रेड लेबल का भी डिजाइन कुछ नीचे से ऊपर की तरफ ही आता है लोगों का लगा हुआ, है ना, तो इसलिए ही शायद उनको ये माइंड में, शायद मे भी उनके माइंड में ये बात आई होगी लेबल
नीचे से ऊपर करते हैं इसको। हाँ, तो उन्होंने थोड़ा सा टिल्ट किया, लोगों को दूर से दिख जाती थी कि हाँ यही बोतल हमें लेनी है, यही ब्रांड हमें चाहिए। तो ये तो दो चीज़ें होगी। और टॉम ब्राउन ने उस टाइम पे उसी दौरान इनको ये जो लोगो है जिसको मिस्टर डैंडी भी बोलते हैं हम, मिस्टर डैंडी है भाई, हाँ जी ठीक है, द वॉकिंग डैंडी ठीक है, इसको डिज़ाइन किया। हाँ, और ये डिज़ाइन भी पता किस तरीके से किया था? ये एक लंच पे बैठे हुए थे, लंच कर रहे थे दोनों, मीटिंग टाइप जो होती थी, लंच पे मीटिंग कर रहे थे, और खाना खाते समय इन्होंने जब बताया इनको, तो उस टाइम पे इन्होंने कहा कि हमारा बिजनेस ऐसा होना चाहिए जो हमेशा आगे बढ़ते रहे, इट शुड बी इन अ मोशन, हमेशा वॉकिंग रहना चाहिए हमारा बिजनेस। इनका थोड़ा सा इस टाइप का आइडिया हुआ करता था इन दोनों भाइयों का। तो इस जो वॉकिंग वाला जो बात थी, इसी वॉकिंग से इंस्पायर्ड होके टॉम ब्राउन ने इनके लिए एक ये वॉकिंग डैंडी ये बना के इनको दिया। और जॉनी वॉकर मेरे ख्याल से अभी थे, इसका मेरे ख्याल से नाम है जॉनी वॉकर। हाँ, तो अब वॉकर तो वैसे भी ये थे ठीक है, वॉकर तो इनका टाइटल था ही, इनका सरनेम था ही इन लोगों का वॉकर। अब इनके लोगों की भी खास बात है, पहले जब ये लोगों इन्होंने पहली बार बनाया था और जब पहली बार प्रिंट हुआ था ना, तो ये लोगों में जो ये जो मिस्टर डैंडी वॉकिंग डैंडी जो है ये राइट से लेफ्ट की तरफ वॉक करते थे। ओके, बट कुछ टाइम बाद, कुछ साल बाद ये जब ये ग्लोबल हो गए, ज़्यादा लोगों के साथ आ गए, तो इन्होंने दोबारा से इस लोगों को रीडिज़ाइन किया और अब इन इसकी जो वॉक था वो लेफ़्ट से राइट की तरफ हो गई। माना जाता है कि वॉक हमेशा लेफ़्ट से राइट की तरफ होनी चाहिए, वो एक सही इंडिकेशन मतलब होता है। अब कहानी तो आगे बढ़ाते हैं, 1920 में ये बोतल इतनी फेमस हो चुकी थी कि ऑल ओवर द वर्ल्ड जो अलग अलग फिल्म इंडस्ट्रीज थी, जो सॉन्ग राइटर्स थे, जो स्पोर्ट्स होते थे, उन सभी जगह पे पार्टीज़ में हर जगह पे यही इस्तेमाल होने लगी। इतनी ज़्यादा फेमस और इतनी ज़्यादा ऑथेंटिक और इतना ज़्यादा प्लेजेंट टेस्ट था इसका। 1937 के आसपास आई गेस किंग जॉर्ज फिफ्थ ने, जो यूरोप इंग्लैंड के जो किंग थे, किंग जॉर्ज फिफ्थ, उन्होंने इस बोतल को, इस ब्रांड को रॉयल वारंट से नवाजा। रॉयल वारंट जो ये आप ऊपर देख रहे हैं ये लोगो, ठीक है, ये रॉयल वारंट, हाँ ये रॉयल वारंट है ठीक है। आई थिंक रॉयल वारंट जो मिला हुआ है, आई थिंक ये वैलेंटाइन को भी मिला हुआ है, हमने अपनी वीडियो में बताया भी था। एग्जैक्टली है ना, तो एक ये बहुत ही कम बॉर्डर को मिलता है, हाँ कम उनको मिलता है, और ये इतनी ज़्यादा फेमस हो चुकी थी कि ये इनको उस टाइम पे मिला। आई थिंक ये वैलेंटाइन को इसके बाद मिला था, इसको पहले मिल गया था वैलेंटाइन से। ओके, हाँ क्योंकि ये उससे पहले पुराना ब्रांड भी है शायद, ठीक है। तो ये उस तरीके से फेमस हुई है, और आज के टाइम पे तो सब कुछ हिस्ट्री है, आज के टाइम पे हमें पता है जो ये दो भाई थे, अलेक्जेंडर थर्ड और अलेक्जेंडर सेकेंड एंड जॉर्ज, इन्होंने बाद में आगे चल के फिर और भी नए वेरियंट्स एड किए, जैसे कि मेरे ख्याल से रेड लेबल, ब्लैक, डबल ब्लैक, ग्रीन, फिर उसके बाद आया गोल्ड, फिर प्लेटिनम, और सबसे महंगा और सबसे बेस्ट जो माना जाता है, सबसे ज़्यादा अवार्ड जिसको मिले हैं, वो है ब्लू लेवल। मतलब कि गजब ही है, गजब है ठीक है। सबसे महंगी बॉटल भी है वो इनकी, एंड अच्छी बॉटल, अच्छा है, जब वो हमारी थोड़ी बहुत औकात हो जाएगी तो उसको भी खोलेंगे इसी शो पे, ठीक है। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, बिल्कुल बिल्कुल एक दिन, बिल्कुल होंगे। तो चलो अभी खास तौर से बहुत बातें हो गई हैं, अब थोड़ा सा इसका टेस्ट वेस्ट करते हैं। फाइनली माय फेवरेट पार्ट, नोजिंग से स्टार्ट करें। बिल्कुल खुल गई है, ऐसा लगता है ना जैसे सर्दियों में हम स्टीम लेते हैं भाई, बिल्कुल नाक खुल रही है एकदम। काफ़ी प्लेजेंट है नोज पे, मतलब थोड़ी स्ट्रांग भी है तो, बट उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, मतलब नोजिंग में ना पता चलेगा, हल्की सी आपको पता लगेगा आपके नोज के ऊपर वाले एंड पे आप टच होगी तो लगेगा कि आपको कुछ जैसे कि स्पाइसेस वगैरह का थोड़ा हल्का सा लगेगा, मतलब स्पाइसेस हैं क्योंकि इसमें थोड़ा सा मेरे को हल्का फ्रूटी नोट्स तो आ ही रहे हैं, देखो नो डाउट कि उसमें विस्की फ्रूटी नोट्स आ रहे हैं, अच्छे से आ रहे हैं ओवर के, थोड़ा सा ब्लैक पेपर मेरे को अलग से पता चल रहा है इसका नोजिंग के टाइम पे ही। हाँ ठीक है, थोड़ा सा देखो 30 तरह के मैल्ट यूज हुए हैं, अलग अलग तरह की विस्की हुए हैं, तो कुछ तो यार आएगा, मतलब थोड़ा सा मेरे को वनीला का भी हिंट इसमें फील हो रहा है ना, वनीला स्पाइस, स्पाइसेस में सिनेमन मैं कहूंगा, वो थोड़ा सा आ रहा है, सिनेमन एंड ब्लैक पेपर काफी ज्यादा प्रोमिनेंट है, बहुत ही उम्दा मैं कहूंगा नोजिंग में, है ना। हाँ चलो भाई टेस्ट करें। बिल्कुल वनीला का नोट माउथ में लेते के साथ ही ना, ओए होए
पहले मैं टेस्ट कर लूँ फिर बताऊँगा. जो कहते हैं ना मतलब बैलेंस वाला टेस्ट, वो है इसका. आपका स्पाइसेस बिल्कुल बैलेंस है, आपका फ्रूटी नोट एकदम बैलेंस है, आपका जो भी कैरेमल वाला जो वनीला वाला फ्लेवर होता है ना वो बिल्कुल बैलेंस है. मतलब इसमें मज़ा आ रहा है मतलब पीने में. अब मैं बता दूँ थोड़ा सा अपने हिसाब से. देखो सबसे पहले तो थोड़ी सी स्वीट है विस्की, ठीक है, थोड़ी सी स्वीट है. वनीला काफ़ी अच्छे से आपको राइट स्टार्टिंग से पता चल जाएगा वनीला. अगर किसी आपने कभी सिनेमिन टी ट्राई करी हो, सिनेमिन थोड़ी सी काली मिर्च डाल के, तो उसका काफ़ी मिलता जुलता टेस्ट आपको पता चल जाएगा. प्लस जो फ्रूटी जो नोट्स हैं इसके, जो फ्रूटी टेस्ट जो उस टाइम पे आ रहे थे, जब आप पियोगे ना आपको एक मखमली फ्रूटी टेस्ट, मैं आपको बताऊँगा, आपको फील होगा ही होगा. जो हम कैसे बताऊँ कौन सा फ्रूट होता है इंडिया में, नाशपाती पैर बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, नाशपाती. अगर आप उसको बिल्कुल हल्का सा उसके अगर पेस्ट बना लो और उसको जब टंग पे रखोगे, उसको जब आप एंजॉय करोगे, मतलब बिल्कुल उस तरीके से थोड़ा सा एप्पल थोड़ा सा नाशपाती का पैर का टेस्ट. और बाकी जो एंड है इसका काफ़ी स्मोकी है, मतलब बहुत ज़्यादा स्मोकी नहीं है बट अच्छा स्मोकी एंड है इसका, बैलेंस्ड स्मोकी एंड है, ठीक है, स्मोकीनेस आपको. और अगर आपको इस विस्की का अलग अच्छा टेस्ट करना हो तो मैं कहूँगा आपको, जो आप अगर इसको भी लेने जाओ ना शॉप पे, एक बहुत ही अच्छी बात बताता हूँ, कभी शॉप पे लेने जाओ ना तो उसका जो इम्पोर्टेड वाला जो आपको दिखे ना ब्रांड वो आप लेना, रेदर देन कि आप दूसरा लो, वो ही आपका ओरिजिनल ब्रांड आपको अच्छा टेस्ट देगा. क्योंकि हमने विस्की काफ़ी बार ट्राई कर रखी है. ये बहुत ही अलग बात है कि इस विस्की का जब आप इम्पोर्टेड वाला लोगे ना उसका एक अलग उसमें एक टेस्ट है, एक अलग बिल्कुल फील है ना. ये भी वही है, ठीक है, इम्पोर्टेड वाले लेके आए हैं. हाँ, रेट प्राइस में कोई फर्क नहीं है. हाँ, बट ये है ना कि इतना इजीली मिलता नहीं है. हाँ, ठीक है, मैं आपको अगर थोड़ा सा आइडिया दूँ, आपको ये एयरपोर्ट पे मिल जाएगा बट वहाँ पे 1 लीटर बॉटल मिलती है, वो स्टॉक इतना ज़्यादा अच्छा होता नहीं है, चाहे वो इम्पोर्टेड हो चाहे ना हो. उसके अलावा कुछ स्टोर हैं जो बहुत बड़े स्टोर हैं वो रखते हैं, गुड़गांव में 1-2 स्टोर पे आपको मिल जाएगा बड़े स्टोर्स पे, या फिर आपको ये कैंटीन में मिल जाता है. आपको हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे कि आपको कौन सा इम्पोर्टेंट वाला लोगो देखना है. वो लोगो ऐसा नहीं है, उस पर बोतल पे लिखा होगा इम्पोर्टेंट, ब्लेंडेड एंड बॉटल्ड इन स्कॉटलैंड, ये चीज़ लिखी होती है बिल्कुल, ठीक है, जैसे वैलेंटाइन के बॉटल पे लिखा होता है वैसे उस बोतल पे भी लिखा होता है. तो टेस्ट प्रोफाइल जैसे मैंने आपको बताया भाई साहब, बहुत मतलब बजट स्कॉच के हिसाब से बहुत ही अमेजिंग टेस्ट है. एंड मैं तो ये इमेजिन कर रहा हूँ कि ये आज इतना अमेजिंग है और उस टाइम पे जब टेस्ट जब विस्की लोग सिर्फ नशे के लिए पीते थे 1800 में, ठीक है, जिस टाइम पे टेस्ट वेस्ट लोगों को ज़्यादा मिल नहीं पाता था क्योंकि कंसिस्टेंसी नहीं थी, उस टाइम पे ये जब मार्केट में ब्रांड आया होगा तो भाई साहब क्या तहलका मचा बूम है ना. इतना अच्छा टेस्ट है, एक स्टार्टिंग स्कॉच के हिसाब से बहुत अमेजिंग है ये, बहुत ज़्यादा अमेजिंग, मज़ा आ गया इसमें. कई बार पी चुका हूँ मैं, मैंने मोस्टली जो इंडिया में बॉटल्ड हुई हैं वो पी हैं. ये पता नहीं भाई हमारा कहाँ से ढूंढ के लिया भाई. भाई ये ऐसा ब्रांड है जो कि पार्टीज में मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है, अगर मिल रहा हो, ठीक है. अगर मैं कभी क्लब वगैरह में भी जाता हूँ तो मैं प्रेफर करता हूँ मैं रेड लेवल का एक पैक तो मारूँ, क्योंकि ये इसका एक पैक ना मतलब 200-300 पैक के बराबर ही मेरे को लगता है. और जो एक पार्टी में एक अच्छा टेस्ट आता है ना, चीज़ें मतलब जा रहे हो तो अच्छा एंजॉय करो, तो एक है चीज़ मतलब. ये एक ऐसी बॉटल भी है, एक ऐसा ब्रांड है जिसका ना मिक्सिंग बहुत अच्छा होता है, यानी कि कॉकटेल्स इसके बहुत अच्छे बनते हैं. मतलब बहुत कम स्कॉच हैं जिनके कॉकटेल्स इतने अच्छे से निखर के बन पाते हैं. रीज़न बीइंग कि उनका जो खुद का कैरेक्टर टेस्ट होता है ना वो पहले से इतना ज़्यादा निखरा हुआ होता है. okay. उसमें तुम कुछ और ऐड करोगे, ज़्यादा मीठा ऐड कर दोगे तो वो बैलेंस खराब हो जाता है. हाँ ये है, बट इसका ना इसका जैसे कि हमने बहुत अच्छी होती है, वैलेंटाइन भी कहा था कि वैलेंटाइन को अगर आप वाटर ऐड करके लोगे ना मज़ा नहीं आएगा, उससे मज़ा नहीं आया वैलेंटाइन में, बिल्कुल भी मज़ा नहीं. हमने काफ़ी बार ट्राई करा वैलेंटाइन में, अगर वाटर ज़्यादा ऐड कर दोगे ना वो विस्की आप इन्जॉय नहीं कर पाओगे. उसको आप ट्राई करो कि ऑन द रॉक्स, जो हमने ऑन द रॉक्स आए तो ऑन द रॉक्स भी आप हमारे वाला ऑन द रॉक्स या अपने वाला ऑन द रॉक्स जैसे पीने जाते वैसे पी सकते हो, अदरवाइज नीट पियो तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट है. वैसे ही इसका है, इसका नीट भी अच्छा है ना. अभी पानी मिला के देखेंगे, चलो देखते हैं थोड़ा सा और कर लेते पहले. चलो एक चीज और, जो फिनिशिंग है काफी ऑयली फिनिशिंग है, मतलब माउथ फील इसका काफी ऑयली है, गिरते के साथ ही ना मतलब वो जैसे हनी टपक रहा हो वो वाला मेरे को फील आता मतलब क्यों. चलो जी पानी डालते हैं इसमें थोड़ा सा. चलो भाई पानी डालो. बस
चलो भाई इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, थोड़ा सा रेस्ट है इसको, रुक जा तक जरा मुंह को थोड़ा सा मैं साफ कर लूँ। तू भी थोड़ा सा मुँह में टेस्ट चेंज कर, कैसा लगा मतलब? ओहो आपने तो टेंटिकल्स उठा लिया हमारे स्कूल के, और क्या करेंगे भाई, पूरा गुच्छा उठा लिया अपने पैरों का। मजा आया ना? एक चीज और, इस चखने के साथ गरम गरम खा लेना, अगर ये ठंडा हो गया ना ज्यादा चूई हो जाता है। अच्छा मजेदार है ना, पाया खा लेते हैं इतने अच्छे चखने के साथ, मैं पानी पीऊंगा टेस्ट के लिए। अच्छा फिर ठीक है, टेस्ट भी तो बताना ना लोगों को। सही तो चल भाई थोड़ा सा मिक्सिंग नज़र आ रहा है, चलो भाई नोजिंग से स्टार्ट करते हैं। हल्की सी मेलो डाउन हो गई है मतलब, जो कि होती है पानी डालने के बाद। हाँ टेस्ट देखते हैं टेस्ट पे क्या फ़र्क आया। चलो मेरे को तो टेस्ट में कोई फ़र्क आया नहीं है, टेस्ट अब भी वही है जो पहले था। थोड़ा हल्की सी जो वो वनीला और जो कैरमल वाला टेस्ट था ना, हल्का सा मेलो डाउन हो गया बस मेरे हिसाब से। तो थोड़ा सा जैसे कह रहा है वनीला और कैरमल वगैरह जो टेस्ट है, जो मिठास लाते हैं जिसकी में, वो थोड़ा सा कम हो गया है। और जो सिनेमन हो गया, ब्लैक पेपर हो गया, उभर के आ गए हैं। हाँ वो उभर के आ गए हैं थोड़ा सा, और साथ ही इसमें एप्पल का जो मैं आपको पहले बता रहा था कि थोड़ा थोड़ा सा फील हो रहा है, बट एप्पल अब काफ़ी अच्छे से उभर के आ गया है, माउथ फील और अच्छा हो गया इसका। यानी कि ओवरऑल एक काफ़ी अच्छी काफ़ी डिसेंट विस्की है इस बजट में। मैं यही कहूँगा कि आप इसको चाहे पानी मिला के पियो, ज़्यादा मत मिलाना, बट हाँ चाहे पानी मिला के पियो चाहे आप इसको नीट पियो, आपको मज़ा आएगा इस। और इसके खास तौर से खास बात मैं अगर बताऊँ तो दो स्पेशल रीजन है स्कॉटलैंड में, एक वेस्ट कोस्ट और दूसरा ईस्ट कोस्ट, ठीक है। और वेस्ट कोस्ट में काफ़ी ज़्यादा लाइट विस्कीज बनती हैं, ईस्ट कोस्ट में काफ़ी पीटी विस्कीज बनती हैं। आई होप कि मैं सही बोल रहा हूँ, इधर उधर ना कर रहा हूँ, बट आपको आइडिया है कि इसमें तो वही वाली याद कर दी, हरियाणा में जाओगे तो अलग मिलेगा, दिल्ली में आओगे तो अलग मिलेगा। बट इस विस्की की खास तौर बात क्या है कि इन्होंने दोनों कोस्ट के जो विस्कीज हैं, दोनों कोस्ट की जो विस्कीज हैं उनको अच्छा सा मिक्स करके बढ़िया सा ब्लेंड बना के हमें यहाँ पे तैयार करके दिया, ठीक है, बढ़िया ब्लेंड। हाँ तो मतलब अच्छा टेस्ट है, बहुत बढ़िया टेस्ट है, आप ट्राई करना आपको मज़ा आएगा इसमें। वैलेंटाइंस वगैरह जो ट्राई करी है जिन्होंने, ठीक है, वैलेंटाइन का नीट में तो काफ़ी अच्छा टेस्ट है, बट पानी मिलाने के बाद उसका टेस्ट मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। उसके कंपेयर में अगर मैं ये बोलूँगा ना काफ़ी अच्छी है, इसका नीट भी अच्छा है और इसका पानी मिला के भी मिक्सिंग भी इसकी अच्छी है। फिर और कुछ भाई इसके बारे में कुछ बोलना चाहो? सब्सक्राइबर डेली बढ़ते जा रहे हैं, बिल्कुल भाई आप लोगों का प्यार बहुत अच्छे से मिल रहा है, प्लस आपके जो भाई लोगों का प्यार, भाई लोगों का प्यार इतने अच्छे से मिल रहा है भाई कि मेरा फ्रेंड है गगनदीप, उसने ये विस्की में मेरी मदद करी है। अच्छा ये उसने, बिल्कुल मैं बताने जाऊंगा, मैं ये कहना चाहूंगा काफी सारे लोग हैं जो हमें अलग अलग तरीके की विस्की हैं वो सोर्स करने में हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि हमें ना जो हमें चाहिए होता है ना हमें मिल नहीं पाता है, तो हम सारे फ्रेंड को कॉन्टेक्ट करते हैं जो हमें वो विस्की ला के दे पाता है ना, हम तो थैंकफुल रहते हैं क्योंकि हमें वही चाहिए होती है रिव्यू के लिए, क्योंकि अलग वीडियो जब भी बना सकते हैं ना कोई यूनिक हो, ठीक है ना। अब जैसे इंपॉर्टेंट वाला था हमें मिल नहीं रहा था यहाँ पे, कि हमने उसकी हेल्प ली, उसने हमें लाके दिया भाई। गगनदीप भाई मेरी तरफ से भी आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया भाई, ऐसी हेल्प बनाए रखे आप। अब ये जो बोतल है आपके साथ फिनिश करेंगे थोड़ी देर में, रुक जाइए जरा, पहले हम लोग जरा वीडियो फिनिश कर लेते हैं जल्दी से। बिल्कुल तो भाई और कुछ रह गया हो तो बताओ, बस हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ठीक है ना, प्यार बनाते रहिए और कमेंट में आपको जो भी चीज़ें लिखनी है लिखिए, हम उसके लिए हमेशा अवेलेबल हैं। हाँ। आप कुछ भी लिखेंगे उसके लिए रिप्लाई भी आएगा आपको, कुछ कमेंट में रिक्वेस्ट आएंगी वो कुछ, मैं पता है क्या आप ना बिस्किट की रिक्वेस्ट डालें, मैं कहूँगा आप डिशेज़ की रिक्वेस्ट भी डालो, तो फिर हर समय ना सारा बोझा मेरे पर आ जाता है कि विस्की की रिक्वेस्ट आई है राहुल भाई लेके आ, आप रेसिपी की बना लो कि भाई हमको ये खाना चखने में, तो वो भी ये बनाएगा, ठीक है ना, आप रेसिपी की रिस्पेक्ट भी डालो, रिक्वेस्ट वगैरह डालो। बिल्कुल यार आपका काम है आप हमें बताना कि आपको क्या चाहिए और हमारा काम है वो रिक्वेस्ट आपकी फुलफिल करना,
ठीक है। तो अब कुछ भी आपको नया सीखना हो, कोई भी नया चखना आप ट्राई करना चाहते हो, जैसे कि आज मैंने स्क्विड बनाया, इसके अलावा और भी अलग अलग तरीके के चखने हैं जो कि ऑल ओवर दी वर्ल्ड लोग खाना पसंद करते हैं, बट हम इंडिया में क्योंकि हमें इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं होती तो हम नहीं कर पाते हैं। मुझे क्योंकि भाई अलग अलग जगह का खाना बहुत पसंद है, इसलिए मैं ट्रैवलिंग भी बहुत करता हूँ, इसी वजह से ट्रैवलिंग हम चालू कर दिए, ट्रैवल ब्लॉग भी आपको मिलते रहेंगे। हाँ बिल्कुल। तो चलिए, आज की बहुत बातें हो गई, बहुत डिस्कशन हो गया, अब ये बोतल खाली कर रहे हैं, यही रहने दो, ये खाली करेंगे बोतल। तो चलो ये बोतल भी खाली करनी है। तो जैसे कि राहुल ने कहा, डोंट ड्रिंक एंड ड्राइव, ड्रिंक रिस्पॉन्सिबली, और हमें अपना प्यार हमारे साथ बनाए रखें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करके हमें बताएं आपको क्या क्या चीज़ें पसंद है, आप क्या करना चाहते हैं, क्या करवाना चाहते हैं वगैरह, लाइक दोस्तों की तरफ से बिल्कुल। आप सभी को चीयर्स।